जब भी बच्चों को खांसी होती है तो पेरेंट्स उनको डेक्स्ट्रोमेथोर्फन वाली कफ सिरप देते होते हैं, लेकिन क्या कभी आपने इसकी जगह शहद देने की कोशिश की है? शायद नहीं की होगी। लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने बच्चे को शहद देना ही शुरू कर देंगे खांसी से आराम पाने के लिए, क्योंकि इस रिसर्च स्टडी में शहद को कंपेयर किया गया था डेक्स्ट्रोमेथोर्फन कफ सिरप के साथ और बिना कोई ट्रीटमेंट के साथ एक सिंगल डोज दी गई थी रात को सोने से पहले बच्चों में रात वाली खांसी से आराम पाने के लिए, और अगली रात को चेक किया गया था भी कौन सबसे अच्छा असरदार साबित होता है। यही पाया गया कि जो शहद था उसने सबसे अच्छा आराम दिलाया, खांसी की फ्रीक्वेंसी को कम किया, नींद भी अच्छी आई और पेरेंट्स ने भी शहद को ही सबसे बेस्ट माना। डेक्स्ट्रोमेथोर्फन का क्या हुआ? वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं साबित हुआ उन बच्चों के मुकाबले जिनको कोई भी दवाई नहीं दी गई थी। अब आप खुद ही देख लीजिए कौन सबसे बेस्ट है खांसी से आराम दिलाने के लिए।